गाइस आज हमने बनाया है एक सोफा कम बेड। आइए आपको उसको दिखाते हैं कलर करने से पहले, उसके बाद कलर के बाद कैसा लगता है वो। तुम्हें यदि बात नहीं मान रहे हो हमारी, ले खोलो तो पाचली ने। सो भाई, ये कलर से पहले का है, इसके ऊपर रेड ऑक्साइड होगा, उसके बाद कलर भी होएगा। और उसके बाद आपको इसका फाइनल लुक भी दिखाएंगे। ये देखिए हमारे सोफे पे कलर होना स्टार्ट हो चुका है। रेड ऑक्साइड है अस्तर, इसको अस्तर के बाद आपको दिखाऊंगा इसका एक इस तरह का दिखता है। सो भाई आज थोड़ी देर बाद हमारा ये सोफा है, ये कलर हो चुका है, रेड ऑक्साइड हो चुका है अस्तर, ताकि इस पर जंग ना लगे। कैसा लग रहा है आपको कमेंट में बताना, और कल के दिन हम इस पर कलर करेंगे। और गेस करना कि इस पर कौन सा कलर करना चाहिए, कमेंट में जरूर बताना।